मोदी चाचा, मुझे किताब दिला दो, मैं स्कूल पढ़ने जाऊंगी। मोदी चाचा। हाँ मोदी चाचा, हमें भी दिला दो, मैं भी पढ़ने जाऊंगा, मैं अपनी दीदी के साथ। तुम दोनों ऐसे बोल रहे हो कि जैसे मैं तुम दोनों का ठेका ले रखा हूँ। oh, no. अगर इतना पढ़ने का शौक है तो चलो कोई बात नहीं, तुम्हारे पापा को फोन लगाता हूँ। हेलो हेलो, लालू जी बोल रहे हो? 1 मिनट बात कर लो भाई मुझसे। हाँ मोदी भाई, बोलो क्या बात है, बड़ी दिन बाद फोन किए हो। अपने बच्चों को कॉपी किताब दे दो भाई, पढ़ने जाएगा, मुझे परेशान करके रख दिया। अरे मोदी भाई आप दिला दो, मैं घर जाऊंगा ना आपको पैसे दे दूंगा, ठीक है? ठीक है लालू भाई, मैं दोनों बच्चों को कॉपी और किताब खरीद कर दे देता हूँ। तो दोस्तों ऐसे ही फनी वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें।